हेलो बच्चों, तू क्या हाल है जी? मौज मस्ती कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तो आज हम पढ़ने वाले हैं Unit 7 की पोयम A Watering Rhyme So are you excited? बहुत ही मौज मस्ती के साथ हम पढ़ेंगे आज ये नई पोयम तो चलो इसको शुरू करते हैं तो आज की पोयम बड़ी सिंपल सी है A Watering Rhyme So as always पहले मैं इसको रीड करूँगा और उसके बाद हम मिलके इसको समझेंगे पहले ये भी तो याद रखना होता है कि किस ने लिखी है? ये लिखी है P.A. Ropes ने ये है इस पोयम के poet तो चलो अब स्टार्ट करते हैं Early in the morning or the evening are Are the times to water every kind of flower Watering at noon day when the sun is high Doesn't help the flowers only makes them die Also अरे आप पढ़रे हो की नहीं पढ़रे हो साथ में है? आप ही रीड करो यार बड़ा मज़ा आता है Also when you water, water at the roots Flowers keep their mouths where we should wear our boots Soak the earth around them Then through all the heat, the flowers will have water for their thirsty feet अच्छी थी ना पोयम है कि नहीं? तो चलो अब इसका meaning समझते है Early in the morning का मतलब होता है सुबह सुबह एकदम चल्दी चल्दी और in the evening hour या तो सुबह सुबह या फिर in the evening hour मतलब शाम को Are the times to water? ये दो time है जब हम हर तरह के flower या पेड़ों को पानी दे सकते हैं इसके अलावा watering at noon day यानि कि दोपहर में पानी देना when sun is high और जब धूब बहुत ज़ादा हो Doesn't help the flowers only make them die इससे कोई फाइदा नहीं होता flowers को सिर्फ वो मर जाते हैं तो ये आपको सिखा रहे है gardening कि जब भी आपको फ्लावर दो तो या तो सुबह सुबह early morning में पानी दो या रात में पानी शाम को दोपहर में कभी नहीं देना चाहिए Also when you water, water at the roots और पानी कहां देना चाहिए उनकी roots पे ये नहीं उपर से डाले जा रहे हो Flowers keep their mouths where we should wear our boots क्यों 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 क्योंकि flowers का अपने mouth flowers का जो mouth होता है वो कहां होता है जहां पर हम अपने boots रखते हैं जमीन में जमीन के अंदर ही तो soil के अंदर उनकी roots होती हैं और roots से ही वो पानी पीते हैं है ना Soak the earth around them then through all the heat the flowers will have water for the thirsty feet उनके feet क्या हुए Flowers के feet हुए उनकी उपर के पत्ती पत्ती और mouth हुआ उनका नीचे roots तो जब भी आप पानी डाल दोगे वो उसके आसपास की जमीन को पानी सोख लेंगे और अपनी प्यास को बुजा लेंगे कैसी लगी पोयम अच्छी थी ना अच्छी लगी तू वीडियो को लाइक भी कर दो फटा फट और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई टेक क्यार और मौज मस्ती करते रहिए कर दो प्याईब दो दो मिलते हैं और मौज मिलते हैं पना रव दो मिलते हैं प्यार हैं यां कर दो मिलते हैं अच्छी लेकर दो एफटी लेकल झाल था रहिए